एनिमी के ड्रोन को काउंटर करने के लिए वर्ल्ड की सभी आर्म्ड फोर्सेस डिफरेंट टाइप्स ऑफ टैक्टिक्स को अपनाती है, जिसमें जैमिंग जैसे सॉफ्ट किल से लेकर लेजर जैसे हार्ड किल तक के एंटी ड्रोन सिस्टम को यूज किया जाता है। लेकिन इन सबसे अलग इंडियन आर्मी वर्ल्ड की फर्स्ट ऐसी आर्मी है जो एनिमी के ड्रोन को काउंटर करने के लिए अपने ट्रेंड किए गए डॉग्स एंड हाईली ट्रेंड चील, जिसका नाम अर्जुन रखा गया है, उसका इस्तेमाल करना स्टार्ट की है और इसे इंडिया यूएसए के मिलिट्री के बीच चल रहे युद्धाभ्यास में शोकेस करके दिखाया है। तो सवाल ये है कि आखिर ये दोनों मिलकर काम कैसे करता है। तो होता यह है कि जब भी कोई ड्रोन एनिमी एरिया से आ रही होती है तो ट्रेंड डॉग भौंककर इसका इंडिकेशन देता है और फिर चील उड़कर इस ड्रोन को अपना चोंच मारकर इसे नीचे गिरा देता है। ये डुओ इंडियन आर्मी को घाटी जैसे दुर्गम पहाड़ी और राजस्थान जैसे क्षेत्र में पाकिस्तानी ड्रोन को काउंटर करने में बहुत ज्यादा हेल्पफुल साबित होगी।